उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में इस समय की सबसे बड़ी समस्या रेलवे का अंडर ब्रिज बनता जा रहा है, जिसकी प्रमुख समस्या है कि लगातार बारिश के पानी से ब्रिज फुल हो गया है, जिससे कि कई जगहों का आवागमन ठप हो चुका है। ऐसे में कई गांवों का संपर्क बांदा जनपद से टूटता जाता है। ऐसी हालातों में जरूरी कार्य करने वाला व्यक्ति तथा बीमार व्यक्ति बांदा शहर नहीं आ सकता। यह पूरा मामला जनपद के दुरेडी संपर्क मार्ग का है, जो कि मटौन से छतरपुर को जोड़ता है, जिसमें बनियाकोट मुरेड़ी अंडर ब्रिज भर जाने के कारण आवागमन ठप होता जा रहा है, जिसमें रेलवे के अधिकारी कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं। सीट से पहुंची पानी में सब जा रहा हूँ। फौज पानी बींजी तो बींजी जोड़ा जी नहीं के तो आई कि बिल्कुल सीट से पहुंची पानी में सब जा रहा हूँ।